बलंबर पल अयोध्या बलंबर पल अयोध्या बलंबर पल अयोध्या बलंबर अरे चलो रे पसंद और मांगवी का नंबर। हेलो हाय नमस्कार। और आज हम दोबारा एनएसएस के कैंप में पहुंचे हैं और आज दरअसल स्पेशल ओकेजन इसलिए है क्योंकि एनएसएस कैंप खत्म होने से पहले एक लास्ट दिन बॉन फायर होती है। तो आज की रात बॉन फायर है, तो सेमवाल सर का स्पेशल इनविटेशन है आज रात के डिनर के लिए। तो इसलिए अभी हम पांगर खाल में पहुंचे हैं। अभी ऑफिस खत्म होने के बाद शाम को वहां से निकले और शाम हो ही चुकी है लगभग रात के डिनर के लिए। तो अभी हम पांगर खाल की तरफ बढ़ रहे हैं। तो चलिए फिर आगे का दिखाते हैं आपको। मेरे साथ अभी है अमित चमोली है और आशीष भी है, आशीष कंडारी। ये भी स्टाफ मेंबर है हमारे पीजी कॉलेज, गवर्नमेंट पीजी कॉलेज न्यू टिहरी का। तो चलो फिर आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको कि कैंप फायर एनएसएस कैंप का बॉन फायर किस तरीके का होता है। ये पांगर खाल का जो है आगमन गेट है और देखो यहाँ पर राष्ट्रीय सेवा योजना का जो राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय का जो बैनर है वो यहाँ पर लगा है। परसों भी हमने आपको ये दिखाया था और भी लोग आ रखे हैं हमारे स्टाफ के। ये देखो अमित लोग हैं, वर्षा भाभी है, तो ये भी हमारे साथ, ये जो है रेखा भाभी है और सुमन दीदी है हमारे साथ। तो ये सब लोग हम साथ में आए। ये कोठियाल जी हैं हमारे, एक तरफा कर रखा इन्होंने है। तो चलो फिर आगे चलते हैं। तो अभी कुछ सामान इन्होंने जो है एनएसएस कैंप के बच्चों के लिए ला रखा है। तो मैं तो ज़्यादा नहीं, टॉफ़ी का पैकेट ला रखा हूँ बच्चों के लिए। आप लोग क्या क्या लाए दीदी सामान? हम बिस्किट लाए हैं। हाँ, और मूंगफली लाए हैं। अच्छा, मूंगफली और बिस्किट। हाँ हाँ, ये आई बाबा तुम बड़ो सापट्टा में जा रहे हो। इस पे क्या लाया यार तुम? ये हम बच्चों के लिए बिस्किट लेके आए हैं। अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये जो है ये मंदिर हमारा है। हाँ, अरे तुम्हारा नहीं है ये, घंटाकरण। अच्छा, सजवान जी ने एक बार बुलाया था यहाँ, याद है? उसमें भंडारे में। हाँ, भंडारे में, मुझे उस दिन की ध्यान। चलो ये देखो यहाँ पर रात का जो है ऐसा कुछ माहौल है और आगे आप जो देख रहे हैं वो बॉन फायर कर रखी है। तो आगे की तरफ ऐसा कुछ माहौल है अभी। तो बाकी और सारे जो भी स्टाफ मेंबर है वो पहुँच रहे हैं धीरे धीरे शाम के डिनर के लिए। हमारे जिला प्रशासन गौरव जी हैं, हमारे अक्षय जी हैं, हमारे गौरव प्रसाद जी प्रधान प्रसंगों में आपने वो वाद्य यंत्र दिया है। बहुत बहुत आभार आपका। और शासन अध्यक्ष इस हमारे एसआरटी में है। बढ़िया सर।
क्या लगे हुए तो तुम परसों देख रहे हो विनोद, रोटी बना रहे हो। मम्मी भी सर, मम्मी है। अरे सभी। अच्छा अब ये बताओ कि तुमने डेली डेली क्या क्या बनाया, आज क्या बन रहा है? अच्छा आज मील में मतलब रोटी और एग करी है। और इससे पहले पहले क्या बनाया तुमने और दिन? हमने मटर पनीर, कल मिक्स वेज बनाई और आज पोहा बनाया। पोहा भी बनाया? हलवा भी बनाया। क्या बनाया? हलवा हलवा हलवा। छोले पूरी भी बोल दो यार। भट्टू की दाल चावल। अरे अपने मन से जोड़े जा रहे कुछ भी यार बनेगा। भट्टू की दाल चावल। भट्टू की भी बनाई। भट्टू की दाल भात खाने तो मैं भी आया था। सर कुछ कह रहे हैं सुन लो यार। थाली लेके आओ, इधर बैठो। अच्छा तो ये तुम घर पे भी कर लेते हो कि यहीं कर रहे हो? कर लेते हैं। ऐसा कौन है जो कि घर पे चूल्हे पे नहीं बनाता रोटी, ऐसा कोई है या? तुमने कभी बनाया नहीं है? मैंने बना रखी है। मैंने बना रखी है। अच्छा तो वैसे मतलब मोस्टली तो ये हो कि इतने लोग हैं कि जो गांव में बना लेते हैं ना। कई सारे ऐसे होंगे जिन्होंने पकाई नहीं होगी चूल्हे पे, ऐसे है कोई? किसने? तुमने नहीं बनाई? क्यों, कमांड में वहाँ नहीं रहता क्या चूल्हा? अच्छा तो कोई यही कैंप का जो है बेनिफिट होता है ना कि यहाँ आके आदमी सारे काम सीख जाता है। आगे सब कुछ सीख रहे हैं। और क्या क्या सीखा इसके अलावा? हमने एक साथ रहना। एक साथ तो लड़कियाँ कहाँ रहती है ज्यादातर? सर लड़कियां रह लेती है। लड़के नहीं रहते। हाँ हमें देखो इन्हें देखो। तो तुम दोनों क्या काम करवा रहे हो इनसे? नहीं हमने अपना कर दिया। हाँ। ये कर ले दोनों। अच्छा हाँ अंडे है, अंडा करी बन रही है आज तो। सुमन दीदी कैसा बन रखा खाना? बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया बन रखा है ना? आप पहले भी आए कैंप में कि अभी आ रहे हो? मैं 5 साल रह चुकी हूँ कैंप में। पूरे कैंप। मुझे इस बार बहुत अच्छा लग रहा है कैंप में। अच्छा आज आप मेहमान हो ना? आज मैं मेहमान हूँ। पहले आप कैंप करवाते थे? पहले हम कैंप करवाते थे, इस समय हम कैंप में मेहमान बन के आते हैं। अच्छा तो रेखा भाभी खाना कैसा बना हुआ है? एक अरे हमारी तरफ दे दो एक एक्स्ट्रा दे दो। खाना कैसा बन रखा? अच्छा बन रखा, बहुत अच्छा। बढ़िया बन रखा। चलो ठीक है। तुम्हारा नाम क्या है दोस्त? श्रेयस। किसके साथ आए? पापा अच्छा पापा कौन है? डॉक्टर BDS। ओहो सर, अरे कहाँ है BDS सर? अच्छा ठीक सर दिखे नहीं ना अभी। अरे तुम कैसे हो? आज तुमने डांस नहीं किया यार? मन नहीं है? चल क्यों? मजा नहीं आया? मजा तो आया लेकिन मन नहीं आज। हाँ पिछले वाले कैंप में भी आ रखे थे ना? हाँ। तो ये वाला खाना कैसा बना है? ये पिछले वाले से ज्यादा अच्छा है। अच्छा चलो बढ़िया है। और ये है, तुम्हारा नाम क्या है? यशस्वी। अच्छा यशस्वी तुम क्या करते हो? मैं 11th क्लास। अच्छा 11th में हो। स्कूल में होता है कैंप? लगा आपको कुछ डिफरेंस स्कूल के कैंप में और कॉलेज के कैंप में? हाँ बहुत मजा आ रहा है सबके साथ। है ना? चलो ठीक है। मैम है हमारे साथ और जो है सर के इनविटेशन पे आज मैम आए हैं यहाँ नीचे। तो मैम कैसा है खाना वाना सब? बहुत टेस्टी है खाना और सबका फेमिलियर बिहेवियर और स्पेशली आपका कवरेज जो हमेशा हर जगह जो है फैंटास्टिक रहता है। थैंक्स फॉर कवरिंग अस। थैंक यू एंड थैंक्स फॉर इनवाइटिंग। थैंक यू।
मैडम खा रहे हैं अंडा करी। पहले भी आए मैम कैंप में? आज ही आई। अच्छा आज ही आए, चलो। और मैम है नॉन वेजिटेरियन। अरे यहाँ सब्जी है ना, दाल और सब्जी। तो सर और मैम आज जो है कैंप का मजा लेने आए। सर पहले भी आए कभी कैंप में? नहीं, पहले प्रोफाइल डिग्री कॉलेज में हमने बहुत कैंप लगाया, लेकिन इस कैंप में आकर के बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। यहाँ नीचे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। बल्कि आज तो हम टाइम निकाल के आए हैं, बड़ा मजा आ रहा है। कैंप फायर में भी मौसम भी ठीक है, तो ऊपर के हिसाब से तो यहाँ पे बहुत अच्छा है। हाँ, साक्षी मैम है केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में। तो मैम दूसरे टाइम यहाँ कैंप में आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ और कुछ करने के लिए है ही नहीं। टीवी में शाम को टाइम पास होता है, बच्चे भी एंटरटेन हो रहे हैं, खिला दो मैम। तो ये बहुत अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है। बच्चों ने भी खूब एंजॉय कर रहे हैं। बच्चे आज कह रहे हैं कि अब वो मिस करने वाले हैं। कह रहे थे पहले दिन तो हमें खराब लगा था, लेकिन आज हम सोच रहे हैं कि कैसे हम मिस करेंगे। पहले दिन बोर हो रहा था, आज अच्छा लग रहा है। हाँ, कैंप फायर वाला डे तो फिर बच्चे फ्री रहते हैं उस दिन। आज बहुत सारी फैकल्टीज भी आई है ना, तो मजा भी आ रहा है। हमें भी मजा आ रहा है बच्चों के साथ साथ में। अभी यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स जो है खाने की प्रतीक्षा में बैठे हैं, खाली थाली लेकर। तो डेली अपने लिए बिछा रहे हो कि ऐसे सभी हैं कि तुम लोगों को जल्दी भूख लग जाती है? जल्दी नहीं, हाँ, बहुत जल्दी काम करते हैं दिन भर पहले। तो तुमको ऐसा क्यों है और बच्चों से पहले खाना दे दिया? अलग अलग टर्न है? नहीं ऐसे अच्छा, ये स्पेशल है? अच्छा, उनकी टर्न है आज खाना बनाने की और तुम्हारी खाना खाने की। अच्छा, ऐसा होता है एनएसएस कैंप में। ठीक है, ये मैं समझ रहा हूँ, है ना। ये तो अभी नाच रहा था उसमें ढोल में, है ना। पलंबर वाले गाने में, सही बात जी। चलो ठीक है। हाँ हाँ, बोल क्या बोल रहा है? अभी ये गरम हाई गर्मी। अच्छा, इस ठंड में गर्मी। हाँ अच्छा, चलो ठीक है। और बताओ कैंप में क्या, ये तो परसों शर्मा रहा था बोलने में ना। तुम बताओ कैंप में क्या मजा आई तुम्हें? तुम कहाँ से हो? गांव कहाँ है तुम्हारा? कहाँ? खर्क। ये कहाँ हुआ? चंबा। इससे पहले आए कैंप में? हाँ, एक बार आए थे स्कूल। तो यहाँ कैसा लगा कैंप? बहुत अच्छा लगा। सबसे मजेदार दिन कौन सा रहा? दिन सबसे मजेदार जब सब बैठे थे। आज भी, हाँ, परसों भी लगा जब आए थे पहले दिन ही। अच्छा, और सबसे मस्त वाला इवेंट कौन सा है जो कैंप में कराते हैं? सबसे मस्त वाला जो नाइट में होता है। नाइट में क्या होता है? नाइट में जब बैठते हैं सब लोग एक साथ। अच्छा, चलो ठीक है। और ये भी है यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो तुम्हारा क्या नाम है? सौरभ। तो तुम जब रात को कैंप को निपटने के बाद सारे लड़के एक साथ सो जाते होंगे, तो कैंप में ऐसे तो नहीं है कि वहाँ मार कुटाई चलती है अलग से? है ऐसा होता है अक्सर कैंप में लड़कों के साथ? सारी लड़कियां उन्होंने फोन में गाने बजा देते हैं, सब सुनिंद हो जाते हैं। अच्छा, सुनिंद हो जाते हैं। मतलब ऐसे वो उस टाइम वाले उर्दंग लड़के अब कम है? अभी लड़के ही नहीं है। लड़के ही नहीं है इस कैंप में? बहुत कम लड़के। अच्छा, लड़कियां ही उर्दंग वाले कम है। अच्छा, मतलब अब ऐसा नहीं होता कि दरवाजा बंद होने के बाद जो है लड़के आपस में लड़ रहे हैं? चलो ठीक है। ये है एक, इनका क्या है इसका? नमस्ते, क्या है तेरा? मैं सौरभ कुमार, छात्र संघ महासचिव। हाँ ठीक है। अभी ये चुनाव जीते थे रिसेंटली, है ना। तो तुम्हारा फर्स्ट कैंप है कि इससे पहले भी आया था? सेकंड कैंप है। इससे पहले उस वाले कैंप? हाँ, और हमने पूरे एक साल से इस कैंप का इंतजार किया है। और इस बार मैं बताना चाहूँगा कि इस बार बच्चे बहुत कम आए हैं। बच्चों का जो मुझे रुझान दिखा कैंप की तरफ बहुत कम दिखा। बाकी हमने बहुत बच्चों को प्रेरित किया कैंप में आने के लिए। अच्छा। लेकिन किसी के घर से, पहाड़ में आपको पता है कि घर वाले थोड़ा झिझकते हैं बच्चों को बाहर भेजने के लिए। लेकिन यहाँ टीचर ने पारिवारिक माहौल बना रखा है और बहुत सपोर्टिव टीचर हैं जो आ रखे हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगी यहाँ जो व्यवस्था इस बार बहुत अच्छी है।
शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय नई टिहरी के 7 दिवसीय विशेष शिविर में कार्यक्रम अधिकारियों के कुशल प्रशासन एवं मैनेजमेंट से बहुत ही अच्छा शिविर आयोजित किया गया, जिसमें बच्चों ने बहुत बढ़ चढ़ करके भाग लिया और बच्चे बहुत खुश हैं, एंजॉय कर रहे हैं। और इस शिविर से आशा है बच्चों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि बीच बीच में इस शिविर में बहुत अच्छे विशेषज्ञ यहाँ पर बुलाए गए, जिनके द्वारा बच्चों को उसका ज्ञान प्राप्त हुआ। तो मैं बच्चों से यही अपेक्षा करती हूँ कि अपने इस प्यार, स्नेह और अनुशासन को आगे भी जीवन में बनाए रखें, ताकि वो हमेशा सफलता को प्राप्त करें और अपने एक बहुत अच्छी ज़िंदगी व्यतीत करें। और मैं इस कार्यक्रम को इस कैंप के लिए सारे कार्यक्रम अधिकारियों को, हमारे कर्मचारियों को, सबको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ और उनकी भूरी भूरी प्रशंसा करती हूँ कि उन्होंने बहुत ही अच्छे ढंग से इस शिविर का आयोजन किया। और इसका आज कैंप फायर है, कल इसका समापन हो जाएगा। तो आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं।